नमस्कार दोस्तों, सर्दी आ गई है और सर्दी में कपड़े सूखने का धोने का बड़ा मगजमारी रहता है। तो हम लेके आ गए आपके लिए धमाकेदार प्रोडक्ट। ये रहने वाला थॉमसन कंपनी का 7.5 kg का वॉशिंग मशीन। ये आपको मिलने वाला है ओनली फॉर 9,500 रुपये में। सबसे धमाकेदार मॉडल है और सबसे लोएस्ट बजट में आपके पास आया है। लिमिटेड स्टॉक में माल आया भाइयों। ये ऑफर रहने वाला है ओनली फॉर 20 तारीख से लेकर 25 तारीख तक। और आ जाओ जय शक्ति मॉल, न्यू आरटी रोड, वस्त्रालय, अहमदाबाद भाइयों। इसमें फाइनेंस की सुविधा भी अवेलेबल है। 0 DP करके दे देंगे आपको। क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड में भी आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट। तो जय शक्ति न्यू आरटी रोड, वस्त्रालय, अहमदाबाद विजिट कर लेना भाइयों। बस कंडीशन सब एक है, जय शक्ति मॉल को पेज को फॉलो कर लो भैया और इस वीडियो कर दो 5 भाइयों को शेयर, क्योंकि आपको तो हो गया फायदा, दूसरे भाइयों को भी हो जाए फायदा। जल्दी जल्दी जय शक्ति मॉल विजिट कर लो, ले लो मनपसंद थॉमसन कंपनी का 7.5 kg का वॉशिंग मशीन।